आज का दिन बाकी बिताए गए दिनों से अलग। पाँव टूटने पर मुझे सारा अभ्यास एक ही टांग पर करना एक ही पड़ा। टांग आज पे कर सुबह रहे मैं हो सबसे भाई, पहले इस ग्लेशियर से निकल सैल्यूट रही है। नदी में आया और अपना टूटा हुआ पाँव इसमें डाला। चोट इतनी ज्यादा है कि मुझे आने वाले 4 दिनों में एक ही टांग पर अभ्यास करना है और ऊपर से मेरा दाहिना सैल्यूट है पाँव यार छूट भाई गया, को, जो जो ये कि मेरा कर रहा है ताकतवर यार, पाँव कोई नहीं है। कर और सकता। आज है मेरा 26वां दिन दुनिया की सबसे मुश्किल ट्रेनिंग ब्लैक होल के चैप्टर 3 का। चैप्टर 3 का दूसरा पड़ाव पहले से ही मुश्किल था और अब पाँव टूटने की वजह से कठिनाइयाँ और भी बढ़ गई हैं। और भाई को अब मैं बहुत जा प्रॉब्लम रहा होगी हूँ एक इस पैर पे तो यार, पहाड़ एंड तक जहाँ पर देखना मुझे क्या ध्यान होता है। लगाना है। यहाँ पहुंचकर मैंने अपने पूर्वजों को याद किया और इसके बाद मैं रुक करूंगा अपने अगले पड़ाव का। और अब मुझे सहारे के लिए एक डंडे की जरूरत थी, जो मिला मुझे स्थानीय खानाबदोशों से। और अब सैल्यूट भेड़ यार भाई बकरियों को के जो कर बीच रहा में है। अपने आखिरी अभ्यास सब में शेयर करो महारत यार हासिल इसकी करूं। वीडियो, अपने एक पाँव पे लंगड़ाते लंगड़ाते मैं इस डंडे में महारत हासिल करता गया। दोस्तों बहुत मैं जो था खतरनाक, अब एक मैं नंबर वो है हूं यार नहीं, सिस्टम उस पर भाई अब जो का। मैं हूँ वो मैं रहूंगा नहीं। लाइक